नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो तर आज आपण इयत्ता सहावीच्या हिंदीच्या पुस्तकातील दुसरी इकाई मधला दुसरा धडा तुफान असे क्या डरना त्याचं स्वाध्याय आणि त्या कवितेचा अर्थ सुद्धा पाहणार आहोत तर कविता का परिचय इस कविता में बताया गया है कि हमें सभी के साथ प्यार से रहना चाहिए हिम्मत के साथ परिस्थितियों का सामना करना चाहिए तूफानों से डरना नहीं चाहिए हमें ज्ञान रूपी दीपक से अंधेरा दूर करना है अब नीचे कविता का सरल तर्थ है तो हम उसको भी पढ़ते हैं हमें किसी से घृणा नहीं करनी चाहिए सभी लोगों के साथ प्यार से रहना चाहिए जिंदगी में उतार चढ़ाव तो आते रहते हैं हमें इनसे डरना नहीं चाहिए जो लोग आगे बढ़ने की हिम्मत करते हैं उन्हें सभी की मदद मिलती है हमें अपने जीवन में अच्छे काम करने चाहिए और अपने जीवन को सुखमय बनाना चाहिए जीवन में हार और जीत तो होती ही रहती है कुछ कामों में असफलता मिलती है तो कुछ में असफलता हमें जीवन को एक खेल मानना चाहिए सफलता असफलता जो भी मिले उसे खुशी खुशी स्वीकार करना चाहिए जब तक जीवन है खुशी खुशी जियो एक दिन तो सभी को यह संसार छोड़कर जाना ही है जिंदगी में तूफान तो आते ही रहते हैं हमें इनसे डरना नहीं चाहिए हमें अपने शरीर पर बहुत अभिमान है यह धारणा एक महामारी के समान फैली हुई है हमारी जिम्मेदारी है कि सबको सच्ची राह दिखाए हमें ज्ञान रूपी दीपक जलाकर अज्ञानता का अंधकार दूर करना होगा जिंदगी में तूफान तो आते रहते हैं हमें इनसे डरना नहीं चाहिए प्रत्येक मनुष्य के जीवन में उतार चढ़ाव आते रहते हैं जीवन में कभी उजाला होता है कभी अंधेरा होता है अर्थात कभी अच्छे दिन आते हैं और कभी बुरे परंतु तो यह बात तय है कि रात चाहे कि जितनी लंबी हो उसका अंत होता है और सवेरा आता है समय एक सा सदा नहीं रहता हमें विपरीत परिस्थितियों में धैर्य रखना चाहिए जिंदगी में तूफान तो आते रहते हैं हमें इनसे डरना नहीं चाहिए तथा अपन प्रद्याश क्रमांक एक तथा अपन स्वाध्याय पहु या निम्नलिखित प्रद्यांश पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतिया करो शब्दार्थ दिए तूफान तूफान मतलब आंधी सत्कर्म मतलब अच्छा कार्य तुलिका मतलब ब्रश आगे कृति एक है कृति पूर्ण करो कवयित्री का कहना यह है हमको यह कृति है वो पूरी करनी है इसके लिए उन्होंने चार बॉक्स दिए तो देखिए कवित्री कवेत्र, कवयत्री का क्या कहना है तो कवित्री का क्या कहना है हम किसी से नफरत हमें किसी से नफरत नहीं करनी चाहिए दूसरा है हमें सभी के साथ प्यार से रहना चाहिए तीसरा हमें सदा अच्छे कर्म करने चाहिए चौथा हिम्मत करने वालों की सब मदद करते हैं अब दूसरा प्रश्न है चौखड़ पूर्ण करो पहला है जीवन में ये आते रहते हैं मतलब एक शब्द में हमें उत्तर लिखना है तो पहला है जीवन में ये आते रहते हैं तो क्या आते रहते हैं तो जीवन में तूफान आते रहते हैं दूसरा है हिम्मत करने वालों को सब यह मिलती है तो हिम्मत करने वालों को मदद मिलती है तीसरा यह हार जीत का खेल है तो क्या जीवन यह हार जीत का खेल है सब जब तक जियो इस प्रकार जियो तो जब तक जियो हस्कर जिओ अभ हे कृती दोन व्याकरण शब्द संपला पहिला कविता मे आहे किनी पाच शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द लिखू जे कविता कवितामध्ये आलेले आहेत त्यातले विरुद्धार्थी शब्द लिहायचे आहेत तर पहिला नप्रत प्यार दुसरा जीवन मृत्यू तिसरा हार जीत चौथा हसना रोणा पांचवा जाना और आना ये पांच विरुद्धार्थी शब्द है आगे दूसरा देखो निम्नलिखित शब्दों का अर्थ लिखो नफरत मतलब घृणा हिम्मत हौसला सत्कर्म अच्छा कार्य तुलिका मतलब ब्रश कृति तीन सरल अर्थ भावार्थ पद्यांश के आरंभ की चार पंक्तियों का सरल अर्थ लिखो तो उत्तर है हमें किसी से घृणा नहीं करनी चाहिए सभी के साथ प्यार से रहना चाहिए ज़िंदगी में तूफान तो आते रहते हैं हमें इनसे डरना नहीं चाहिए जो लोग आगे बढ़ने की हिम्मत करते हैं उन्हें सभी की मदद मिलती है हमें अपने जीवन में अच्छे काम करने चाहिए और अपने जीवन को सुखमय बनाना चाहिए पद्यांश क्रमांक दो निम्नलिखित पद्यांश पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतियाँ करो शब्दार्थ है देह शरीर अभिमान गर्व घमंड महामारी सक्रामक भीषण रोग आत्मज्ञान स्वयं का ज्ञान ज्ञान छाव छाया उजाला प्रकाश सवेरा सुबह धीरज धैर्य आगे है कृति ए आकलन एक उचित विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो तो पहला है सबको सच्ची राह दिखाना तो अपनी जिम्मेदारी है अच्छी दुनियादारी है या सच्ची ईमानदारी है तो सबको सच्ची राह दिखाना अपनी जिम्मेदारी है दूसरा है आत्मज्ञान के दीप चलाकर हमें न्यान फैलाना जी दूर अंधेरा करना जी थोड़ा धीरज धरना जी तो आत्मक ज्ञान के दीप जलाकर दूर अंधेरा करना चाहिए। तीसरा है धूप छाव जीवन का हिस्सा उसका भी है अंत सवेरा दुनिया तो है एक बसेरा कभी उजाला कभी अंधेरा तो उत्तर है धूप छाव जीवन का हिस्सा कभी उजाला कभी अंधेरा तो आगे देखते हैं दूसरा प्रश्न है पद्यांश की पंक्तियों को सही क्रम में लिखो। पहली है तूपा तो आते रहते हैं इनसे भी क्या डरना जी अभिमान के कारण देखो कितनी महामारी है रात हो चाहे कितनी लंबी उसका भी है अंत सवेरा समय एक सा कभी न रहता थोड़ा धीरज धरना जी तो उत्तर है पहली है देह अभिमान के कारण देखो कितनी महामारी है दूसरी है रात हो चाहे जितनी लंबी उसका भी है अंत सवेरा तीसरी है समय एक सा कभी न रहता थोड़ा धीरज डरना जी और चौथी है तूफान तो आते रहते हैं इनसे भी क्या डरना जी अब आगे कृति दोन निम्नलिखित शब्दों के समान अर्थ वाले शब्द लिखो देह शरीर रात रजनी उजाला प्रकाश राह मार्ग दूसरा है पद्यांश से संज्ञा शब्द ढूंढकर लिखो तो जीवन धीरज राह और अभिमान कृति तीन पद्यांश के अंतिम दो पंक्तियों का सरल अर्थ लिखो तो उत्तर है समय एक सदा नहीं रहता हमें विपरीत परिस्थितियों में धैर्य रखना चाहिए जिंदगी में तूफान तो आते रहते हैं हमें इनसे डरना नहीं चाहिए अभी है मुख्योत्तरी प्रश्न जरा सोचो चर्चा करो यदि समय का चक्र रुक जाए तो उत्तर यदि समय का चक्र रुक जाए तो दुनिया का विकास रुक जाएगा सभी जीव जंतु जैसे हैं वैसे ही रह जाएंगे न पेड़ पौधे बढ़ेंगे न जीव जंतु बच्चों का बचपन समाप्त नहीं होगा युवा कभी बूढ़े नहीं होंगे न सूर्योदय होगा और न सूर्यास्त होगा अब आगे देखते हैं पाठ्य पुस्तक पुष्ट क्रमांक बत्तीस का चित्र देखकर पंचमाक्षर ड न ना न ना न म के अनुसार पतंगों में उचित शब्दों की जोड़ियां मिलाओ तो पहला है ड का क कंकाल ख पंख ग कंगना घ संगमित्रा दुसरा न च चंजल छ पंछी जंजल, झ झंझा परत दुसरा न ट घंटा ठ कंठ ड डंडा ढ पंढरी परत न त अंतीम, थ मंथन द अंदर, ध गंधर्व परत म प चंपारण फ इंभाल ब चंबल भ अचंभ तर विद्यार्थी मित्रांनो अशाच व्हिडिओसाठी तुम्हाला कोणत्या दुसऱ्या काही को व्हिडिओ पाहिजे असतील तर माझ्या चॅनलला लाईक करा शेअर करा आणि कमेंट बॉक्समध्ये मला नक्की सांगा की तुम्हाला कोणत्या कोणत्या प्रकारची व्हिडिओ पाहिजे त्या व्हिडिओ बनवून मी तुम्हाला देण्याची नक्कीच प्रयत्न करेन आणि लवकरच देईन त्यामुळे माझ्या चॅनलला लाईक शेअर आणि सबस्क्राईब करा थँक्यू धन्यवाद